हमारे क्यूट से पैरट्स। प्रिशा ने इनका केज खोल दिया था, ये दोनों बाहर आ गए। You made it by yourself? Who gave you the idea? Who gave you the idea? Adi, Chico, Chica, Risha, Risha, Chena, Chiki Piki. Adi, Risha. Adi, Risha. Prisha wants a candy. It's a snack in school. And we're not allowed to have candy in school. But my friend Emily eats as snack, so it's counting as a snack. Who is Emily? My friend. And she eats a candy as a snacks? What? Prisha bol rahi hai abhi bhi subah subah bahar andhera hai. Right, Prisha? Like that crunchy sound. सुबह हो रही है ना, अभी भी बाहर अंधेरा। चलो प्रिशा, come on the dining table. Open it from outside, upside, upside. Prisha, yeah, there you. Do you have a steak? Steak is downside. Put it one steak over the. Yeah.
So Adi made his own portrait. It's right over here. There you go. Adi ne khud ko design kara hai school project mein. Oh my god, Adi, it's so looking cute. You're looking so cute in the portrait, right, Chico? You made it by yourself? Who gave you the idea? Mr. Burry. Who? Mr. Burry. That's a drawing teacher? Yep. Oh, wow. And this is the one Prisha made it for mommy and daddy. It's a car that you made. There you go. Prisha is right over here. She made it. Oh my god. Oh, wow. I broke it. There you go. Prisha ने एक छोटे से ग्रीटिंग कार्ड बनाया मम्मा एंड डैडी के लिए. वाव, गुड जॉब प्रिशा. मिली छोटा. Who gave you the idea? Miss Osley. Miss Osley. Miss Osley. So cute. So. आदि प्रिशा कम ये फोटो दो. प्रिशा कम ये. कम ये फोटो दो. आदि. Chika, come here. Drink dudu, then you will be having a lot of time. Come, Chika. Adi, take out that one. First drink dudu. Here, Prisha. First drink dudu. First. Okay, do it faster. Come here, Adi. Juice. सुबह सुबह का टाइम है, बच्चों के डैडी निकल रहे हैं अभी जॉब पे. ओहो, मच्छर हो रहे हैं यहाँ तो बहुत सारे. अरे बाप रे. काफी अंधेरे अंधेरे से दिखाई दे रहा है, पर कैमरे में नहीं दिख रहा. बादल बहुत छाए हुए हैं आज. अच्छा, आज ट्रैश डे है. चलो ट्रैश भी रख देती हूँ. बच्चों के डैडी भी निकले जॉब पे. ट्रैश भी रख दूँ. कभी तक सबने अपना ट्रैश कर रखा होगा. चलो ट्रैश भी रख दिया. बच्चों को दूध वगैरह तो दे दिया है. बच्चों के साथ बैठ के अपनी चाय पीते हैं. बच्चे बड़े आराम से बातें कर रहे हैं. देखिए लाइट बंद कर दी. बहुत ज़्यादा है पूरे घर में. लाइट जल रही. देखिए ब्लेंड्स भी खोल देती हूँ. हमारे क्यूट से पैरट्स. प्रिशा ने इनका केज खोल दिया था. ये दोनों बाहर आ गए. She likes it. Oh, so cute. They get puffy. And when they fly around the house, they go in funny places, like in the sink or on the top near the Gigi Baba. And once it landed on there. Yeah, there you go. Right, Prisha? But it looks cute, right? Yeah. Right? Look how cute. Can you put the stick over the ear on the top of it? Can you put the stick? Yeah, open it. Oopsie. Take the stick first and then. Yeah. Look at this. Open it and put it faster. There you go. Good job, Prisha. I did it. Good job. Oh, give me a high five. And sometimes our parakeets go in the fan. I mean the window.
let's just open from the upside so that whenever they want to eat anything, they can eat it. Okay, Chiki. And why are you climbing up? Why are you climbing up? My little parakeet. Prisha is a little parakeet. For me, मेरे लिए पैराकीट नहीं छोटी सी. इसके लिए birds parakeets हैं और मेरे लिए Prisha is parakeet. You said parrot. Oh, parakeets. And Adi is my another parakeet. Prisha, did you finish your dudu? No, you didn't. That one's Adi. Adi, did you finish your dudu, Chika? Yeah. Very wrong. Chalo, finish your dudu. I did. You didn't? Yes, I did, Mama. Mm. Oh, no. What are you doing? Did you put the cream on your face, Prisha? Yeah. Let me put the cream. I'm going to walk today. I'm gonna go. Can I walk with you? But you will be in school, Cheeky. Huh? And where is your rubber band? I think it's on the carpet. Can you go get it? Go get it, Mini Chela. It's on the carpet. Remember? Go get it. Get it faster. Go. Get the rubber band. प्रिशा को ना मेरे साथ कब से जाने का मन हो रहा है वॉकिंग पे और मैं हर बार उसको टाल देती हूँ क्योंकि मैं अकेली चले जाती हूँ और मोस्टली वीकेंड में ऐसा होता है या तो पानी गिर रहा होता है या ठंडा मौसम हो जाता है और मैं ठंडे मौसम में गीले मौसम में बच्चों को निकालना ज्यादा पसंद नहीं करती हूँ क्योंकि इनको इतनी इतनी नाजुक तासीर होती है इनकी इतनी जल्दी ठंडा सर्दी खांसी ये सब हो जाता है सुन रही थी मेरी बातें जो मैं आप लोगों से कर रही थी तो अच्छा और दूसरा ना इसीलिए बार बार मुझे बोल रही है कि मामा कैन आई कम विद यू कैन आई कम विद यू बहुत टाइम से बोल रही है मैं ले जाऊंगी किसी दिन अच्छा मौसम होएगा मैं डेफिनेटली ले जाऊंगी डिलीवर में ना हम लोग ऐसे ही जाते थे बता पेंडेमिक में होता था तो वो कोई नहीं रहता था कोई आता नहीं था किसी के घर पे किसी के मैं भेजती नहीं थी तो यही होता था कि बच्चों के साथ मैं अकेली निकल जाती थी तो बड़ा अच्छा लगता था अकेले जाऊं पर बच्चों के साथ यू नो बॉन्ड बनाओ बहुत अच्छा लगता है एक बच्चों के साथ बॉन्डिंग भी हो जाती है और साथ में अपना बाउंड भी जो होता है ना स्ट्रॉन्ग होता है मदर एंड किड्स वाला बड़ा मजा आता है राइट प्रिशा बच्चों को बड़ा मजा आता है अगर आप इंटरेस्ट लेते हो ना तो बच्चे भी बड़े इंटरेस्ट लेते हैं ये सारी चीजों में राइट प्रिशा बच्चे कुछ भी बोलो ना और राइट बोलो ना तो प्रिशा और आदि ऐसे ही बताए या राइट आदि राइट प्रिशा चलो प्रिशा की आज मैंने दो स्प्लिट चोटी बनाई है एक ऊपर बना दी है और फिर नीचे उसको अटैच कर दी है प्रिशा इतनी बार टेढ़ी मेढ़ी होती है ना इसको बार बार मुझे टोकते रहना पड़ता है कि सीधी खड़ी हो जाओ टेढ़ी मेढ़ी मींस यू आर जस्ट जिगली पफ हियर एंड देयर आई डोंट नो व्हेयर द अदर चोट वेंट व्हाट डिड यू ड्रॉप इट Hato, give me that. I don't know how to get it. You caught me. Chalo, Prisha ki choti taiyar ho gayi. Straight to everyone, Prisha and your beautiful chili. Prisha ki choti aisi bani hai, half leke aur usko niche wale mein attach kar di. Meri choti si doll. Meri choti si doll. I'm a doll. चलो हम लोग चलते हैं लेट्स गो लेट्स गो लेट मी प्लीज चलो आई गॉट अ सॉरी टू व्हाट इज इट आई गेव इट टू हिम गिव मी योर फीट फास्टर ऑलराइट योर फीट प्रिशा डू यू हैव एक्सरसाइज टुडे इन द स्कूल आदि डू यू हैव एक्सरसाइज हु हैज अ एक्सरसाइज यू हैव इट देन यू हैव टू वेयर शूज कम हियर आदि गिव मी And if you don't have exercise, you can wear the Crocs, okay? Oh, wait, nope. Yeah, I have an exercise. You have it or you don't have it? I do. Adi, get the jacket, Chiku. I have a gun. Adi, get it. Mama, binai ki, you can wear it by yourself. Come here, Prisha. Oh, wait. Prisha. I don't have it. Chal, pada fit pehno.
स्कूल का टाइम इतना फास्ट होता है ना, इतनी जल्दी जल्दी निकलता है, ऊपर से इतनी ज्यादा पैनिक सिचुएशन रहती है ना फटाफट करने की। चल आ रही ये तब ये यू पुट इट गुड जॉब हियर गो गेट योर शूज प्रिशा गेट योर बैग प्रिशा शी डोंट लिसन ऐसे ही होता है गो फास्टर बलून की हवा निकल गई ना तो इधर उधर उड़ते ही जा रहा है। सीरियसली ये बलून तब का है जब मेरे बर्थडे पे मेरी फ्रेंड्स लोग लेकर आए थे मेरे लिए, तब से अभी तक है क्योंकि इसके अंदर कौन सी वाली है ऐसे मुझे भी याद नहीं है, हीलियम वो है, इसीलिए वो धीरे धीरे ही निकलती है। और अभी क्या वो निकल रही है ना उसकी वो ऐसी हो गई है, इधर उधर उड़ता ही रहता है। चलिए इधर का बेडरूम भी साफ कर दिया है मैंने, बच्चों का रूम भी साफ कर दिया, यहाँ का रूम भी साफ कर दिया। बच्चे अभी स्कूल गए हुए हैं, बच्चों के डैडी अभी जॉब पे हैं, तो फटाफट से नहाती हूँ, फ्रेश होती हूँ, उसके बाद भगवान की पूजा करके दीयावत्ती करके फिर एक बार के बर्तन धोने रहेंगे। काम तो कभी खत्म नहीं होते, काम बहुत सारे चलते ही रहते हैं। सीरियसली प्यास लग रही है तो पानी पी लेती हूँ, नहीं मैं मेरा जूस पी लेती हूँ एक्चुअली, यू नो व्हाट, गला इतना सूख रहा है ना तो ये मैं अपना जूस पी लेती हूँ फटाफट। सुबह ना फ्रेश जूस बनाया था, रोज का एक गिलास मैं और बच्चों के डैडी जूस पीते हैं, ये बच्चों के लिए नहीं है, थोड़ा सा इसमें टेस्ट डिफरेंट आता है, बच्चों को मैंने पिलाने की कोशिश करी थी, उन्हें दूसरे फ्रूट्स का जूस पसंद आता है जैसे कि ऑरेंज एंड पाइनएप्पल। बहुत अच्छा स्वाद है। चलिए यहाँ पे बैठती हूँ डाइनिंग टेबल पे, जूस पीती हूँ। बापरे बहुत थकावट हो रही है। ये जो जूस बनाया ना ये बहुत ही फ्रेश जूस है, बहुत अच्छा जूस है। चाय तो मैंने जब बच्चों को छोड़ने के लिए जा रही थी ना तभी पी ली थी, और तो काफ़ी टाइम हो गया, और बाहर का मौसम ना अभी भी ऐसे ही हो रखा है, मतलब यू नो थोड़ा ग्लूमी सा, मतलब बारिश टाइप का। सूर्य देवता आते हैं बीच में फिर छुप जाते हैं। चलिए घर भी साफ हो गया, सुबह के रूटीन्स हो गए, और मैं फटाफट से बैठती हूँ, मुझे एक दो मेल्स करनी है वो करती हूँ, उसके बाद आज थोड़ा टाइम मिलेगा तो एडिटिंग का काम करती हूँ, और उधर का क्लोजेट क्लीन करना, बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें करके भी ना बहुत सारा काम हो जाता है। और हाँ मेथी भी लाई हुई रखी हुई है, मुझे मेथी भी तोड़नी है क्योंकि मुझे मेथी के पराठे बनाने हैं, बहुत मन कर रहा है मेथी के पराठे खाने का। बच्चों के लिए मेथी की पूड़ियाँ उतार दूंगी, उन्हें बड़ा अच्छा लगता है। चलिए गाइस आज का ये ब्लॉग इतना ही, आई होप आप लोगों ने इन्जॉय करा हो और आप लोगों ने रिलेट करा हो, सबसे बड़ी बात। इसी तरीके से हमारी लाइफ चलती है, इसी तरीके से मेरे स्केड्यूल्स रहते हैं, सुबह के टाइम पे बहुत सारे रूटीन्स वगैरह सब फॉलो करती हूँ मैं। आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में जल्दी,
और आप लोगों को अच्छा लगे तो डेफिनेटली लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं इतना टाइम निकाल के भी अगर आप देखते हैं तो एक लाइक ज़रूर बनता है, उससे बहुत मोटिवेशन मिलता है मुझे। और ऑफ कोर्स पहले के वीडियोस पे इतने सारे लाइक्स और इतने सारे कमेंट्स आते ही जा रहे हैं, आई एम सो हैप्पी सो ग्लैड। मेहनत कभी खाली नहीं जाती है, एक चीज़ मैंने लाइफ में सीख ली है और मैं शुरू से ही इस चीज़ पर अमल करती थी, हमेशा से ध्यान देती थी कि मुझे हार्डवर्क करना है करना है करना है, और हार्डवर्क कभी खाली नहीं जाते क्योंकि ईश्वर देख रहे हैं। और हाँ, उन सबसे ऊपर आपकी नीयत, नीयत साफ होनी बहुत ज़रूरी है। तो चलिए गाइस, मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में जल्दी। लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट्स, बी अ पार्ट ऑफ आवर फैमिली। और हाँ, हमारी ये छोटी सी फैमिली बहुत बड़ी होती जा रही है, जैसे कि आप लोगों के सामने ही है। चलिए मिलती हूँ जल्दी, और मेरे इस वीडियो से काफ़ी लोग इंस्पायर होते जा रहे हैं। आई एम सो हैप्पी कि मैं आप लोगों को कहीं ना कहीं प्रेरित कर रही हूँ ये सारी चीज़ों के लिए। इसी तरीके से अपने अंदर का जोश तैयार रखिए, और हाँ, एक दूसरे को सपोर्ट करते रहिए। चलिए मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में जल्दी। जय श्री राम, जय श्री कृष्ण। जूस पीती हूँ।